काम से इंसाफी बाबा उम्र से कमावन की बार बार जिंदगानी बावड़ कहना आवन की हो बावड़ कहना आवन की आंख से कटली तेरी मार बैगी रावण की के देखे बिना सरता को न टाल कर लखावन की हो टाल कर लखावन की रावण की कटक में लखनी। इंडिया इज ग्रेट नहीं लगता बहुत ज्यादा। मेरे आगे मत बन लैंड लोड एक हमर पसंद एक खड़ा फोड़ हो मेरे आगे मत बन लैंड लोड एक हमर पसंद एक खड़ा फोड़ कई साला ते दिल में थी जो बात मनेवा कहन दे। हेलो हाँ जेड़ा हूँ अड्डे पे हूँ कौन लग रहे अंग्रेज के ले आऊंगा भाई भी तो देखा दिखेगा ना वहाँ ले आऊंगा भाई ना किसी किसी है वहाँ दिखेगा ना मैंने आज तक अंग्रेज ज्यादा पूछूं उधर तक देखो अगर किसी जगह अगर मिल गए तो ले आऊंगा बिठाएगा था उन्होंने अभी दो ही आगे ठीक है फिर आऊँ। माय फ्रेंड इंडिया में कितना गर्मी लगता है। Yes. तूने उसको फोन किया था नहीं? No. नो Yes. यस Yes. मेरे को गर्मी लग रहा है बहुत ज्यादा। ये अंग्रेज साहब क्या हाल अंग्रेज साहब? अंग्रेज साहब हेलो Yeah, man. इसके गए कॉन्ट्रैक्ट ला रखे थे ना हाँ शी अच्छा हाँ इन्हें भेजा मैं हाँ हाँ वेट थोड़ा गिर डा बड़ा इन्हें लगा लेना तो डीजे पे कूद जाओ और उसके लेटर उसके फोटो सारे के मैं बटवा दूं उसके लेटर उसके फोटो सारे के मैं बटवा दूं बेवफा इसी होया करे से सारे तेरा बटवा दूं उसने मैं कति बटवा दूं उसने मैं कति बटवा दूं मेरी खबर माय फ्रेंड इंडिया में खर्चा बहुत है। गाँव में अंग्रेज आ गए। आ जाता है चलो गाँव में अंग्रेज आ गए। गाँव में अंग्रेज इंडिया ये मैन वंडरफुल इंडिया। डा बड़ो आ लिया शो जंप होम हाँ डा बड़ो शो वाओ हेलो पीछे अब मनी नहीं देगा मनी ने बोला तो काटेगा तो हाँ पीछे से पीछे जो रामफल जी रामफल नहीं शो हाय नहीं नो ओ वाह तो पेड़ अंजज को पर का रूप तेरा फुर्सत के मगड़ी होई काली काली जुल्फ तेरी कंधे ऊपर पड़ी होई मन का बुमेर रामफल मेरे आगे मत बन लैंड लोड एक हमर पसंद एक खड़ा फोड़। हाउ आर यू माय फ्रेंड? एकदम ठीक है भाई। अच्छा हाँ, प्लीज बैठ जा। आइए ना। ओह आई सी आइए। चेयर प्लीज चेयर अरे कूदा नहीं ज्यादा भाई। बैठ जा आराम से। आई सी यू मने दे। इन्हें इधर दूँ। रामफल कितनी गर्मी है तुम्हारी इंडिया में? कोई बात नहीं भाई पंखा चला देंगे क्या दिक्कत है पंखा ला देंगे वैसे जाने देखने छोड़े में आता पानी है। लगाइए ये बच्चा लोग को
अरे क्या बात हो गई भाई? क्या बात के कौन सा है? किसे बोलने की अकल नहीं है रामफल, इसे पूछो, भाई मांग रहा था हमारे से। क्यों लग गया भाई? करानी थी हमरा हाँ अरे रिश्तेदार की बेइज्जती करे तो यार, पीछे मैं दे दूंगा, क्या बात कर रहे हैं? रिश्तेदारों की तेरे जो देख बाप दा घोड़ा ही घास तो दोस्ती करे खाएंगे वो अरे पीछे मैं दूंगा यार, पीछे ना में दे यार तो पीछे यू काम से इंसाफी बाबा उम्र से कमावन की, बार बार जिंदगानी बावड़ कहना आवन की, हो बावड़ कहना आवन की। आंख से कटली तेरी मार दगी रावण की, के देखे बिना सरता को न टाल। तुमको मरी मिल गया ना, चल गेट आउट, चल रामफल के होम से गेट आउट हो जाओ। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, नहीं रामफल, ये हमको बदतमीजी से बोला था, कोई बात नहीं भाई, कोई बात ऐसे को वापस नहीं, दोबारा नहीं भेजना मेरे पास। हम तुमसे मिल जा, तू भी काम कर रहा है। नहीं। करना पड़ा, करना पड़ा। चल, चाय बनवा दूं भाई? कॉफी, चलो। अरे चाय लेगा ये रसो रे, लाइए भाई। वाह वंडरफुल, नाम लेते चाय हाजिर हो गया। ऐसा ही है भाई, अरे ना लो, चाय ये वाह, हमको दे, यहाँ पे रख लो। लो रामफल, तुम भी ले पहले आप लो। लो माय फ्रेंड, चाय कॉफी। वाओ टी, रामफल टी है टी। ये चिल्ड्रन किसका है रामफल? ये हमारा बच्चा है। अब इतना बच्चा तुम्हारा? हाँ, तुमने भी फैक्ट्री लगा रखा बच्चों का। ये सब भगवान की देन है। अरे इसका कड़ा बाल आगे तेरा के लगा है। अरे इसे जन्म से जाता है ये। अच्छा, जद का प्लीज सिट डाउन, प्लीज सिट डाउन। सो जद का लोचन सा लग गया। इसकी आदत है शुरू से, बचपन से लेके माँ के पेट के अंदर ऐसा ही था ये। गण है का सुता भाई। जाओ, बाथरूम रसी है। हे रामफल, हमको फ्रेश होना है। किस जगह? भाई पूरा बाथरूम है, उड़ा उड़ा उड़ा। हाँ नहीं, हमको कपड़ा बदलना है, कपड़ा। कपड़ा? हाँ, दोनों उसमें ही बदला। उसी में? हाँ, जाओ जाओ उड़ा। फिर हमको घुमाने लेके जाना, ठीक है? हाँ, फ्रेश हो जाए इतना। ठीक है रामफल, अभी आया। आ जाओ, आ जाओ। अरे करता है क्या चनोर से ना, इनकी समझ आती ना कुछ। क्या करूँ यार, दुखी कर देंगे नहीं तो यार, यहाँ मना कोई और बुलाना पड़ेगा। उनका चपटाऊंगा ना। हाँ, उसको फोन करूंगा भाई, फोन करूँ भाई। हेलो, हाँ भाई, हाँ राजेश, पूरा है भाई, अंग्रेज आ रहे पूरा तना दिखाऊंगा भाई। जब बढ़िया ना घुमाइए तो सारे हरियाणा में घुमाइए, ठीक है? आ जा फिर। अच्छा, 1 घंटे लग, आ जा फिर, आ जा। अरे हम तो ले फिट भाई, अरे ये अंग्रेज सकता होगा लिखड़ का। अरे आजा भाई। आजा भाई। चलो हम भी आ गया। चलो हमको घुमाने ले जाना। घूमेगा? हम इंडिया देखने आए। घुमा देंगे भाई, के दिखा है। चलो फिर चलो। आपको तुम्हारा इंडिया घुमा देंगे भाई। माय फ्रेंड प्लीज चलो। अरे भाई आजा। और उसके लेटर उसके फोटो सारे के मैं बटवा दूं, उसके लेटर उसके फोटो सारे के मैं बटवा दूं। बेवफा इसी होया करे से सारे तेरा बटवा दूं, उसने मैं कति बटवा दूं, उसने मैं भाई रामफल, ठीक है भाई। राम राम भाई। ये कार्टन सा क्या ले रहा? अरे इन्हें तो दुखी करा क्या, यहाँ अंग्रेज हैं, इन्हें घुमाना है हमें तो न्यू करे, इन्हें तो घुमा दे, ठीक है? मैंने तो अंग्रेजी को नाम दी, यहाँ किट पिट बोल रहा है। तने तो अंग्रेजी आवा है, घुमा देगा नहीं भाई देख लो, चल भाई करवा देगा इंतजाम। चल फिर।
भाई आजा घुमा के अरे घुमा के ले आऊं Take me home. Go. आए पेपरा में अंडे खाए तीसरा के डंडे उन्हें पंगा की ना पड़ती भूल दोस्तों देख का चाल कौन से दिन पादा था ना छोटी बात सुने गौरता मैं मरूं तेरे पा तुम्हारा किसे हो पा कोन्या हुआ रे सहन के मन में सब है मैं इस झूठे रिश्ते न रे तू आज तोड़ दे